आज माशाल्लाह मेरे पर भी जो दोस्त कहते हैं कि खलील भी हमने 2025 की कुर्बानी के बकरों का सीज़न लगाना है ना, सिर्फ आज मैंने 15 बकरों की लाड़ निकाली है, जिसके अंदर 4 बकरे गुलाबी हैं और 11 बकरे नागरा बीतल और अबला शेरा प्रिंट के हैं। और आज मैंने 50 बकरों की लाड़ में से सिर्फ मैंने 15 बकरे छांटी किए हैं। जब आप इनके ऊपर ईद तक मेहनत करेंगे तो इंशाल्लाह ये वही बकरे हैं जो मेलों पर लोग तैयार करते हैं, 2 मन 3 मन 4 मन तक वज़न करते हैं मेरे पर भी। और रेट इनका क्या देने वाला हूँ, जिस भाई को पूरा लाड़ चाहिए 4,30,000 रुपये की मेरे पर भी पूरी लाड़ देंगे। आपको फ़ी बकरी कितने की दे रहा हूँ, बकरा सिर्फ और सिर्फ 28,600 के हिसाब से। बाकी बकरा ईद का सीज़न लगाएं, घर बैठे लागू मैं इंशाल्लाह ईद पिक्चर तक आपसे एक बकरा कम से कम भी 1.5 लाख से ऊपर सेल होगा। बाकी रात नंबर स्क्रीन के ऊपर नजर होंगे। वीडियो पसंद है तो लाइक शेयर जरूर करें।